हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि रैटलिंग नॉइज़ आती है फोर्ड फ्रीस्टाइल में। कुछ लोग ये भी बोलने लगे हैं, पहले तो बोल रहे थे मिट्टी घुस जाती है और अब बोल रहे हैं कि इसमें रैटलिंग नॉइज़ आती है। तो मतलब इस पे भी मैं एक ही चीज़ बोलना चाहता हूँ, मतलब कुछ भी। तो आज इसीलिए मैं थोड़ा सा लोकेशन मैंने चेंज की। मैंने कहा कि गाड़ी में हमेशा घर में रहता हूँ और वीडियो बनाता रहता हूँ। मैंने कहा आज थोड़ा सा गाड़ी को बाहर लेके आते हैं और खाली रास्ते पे आया हूँ मैं, देख लीजिए। ऐसी जगह मैं शूट कर रहा हूँ जहाँ पे कोई भीड़ नहीं है, तो कोई ये नहीं बोलेगा। एंड मास्क पहन के निकला हूँ मैं, ठीक है। बताऊँ कि रैटलिंग नॉइज़ क्यों आती है, सारी चीज़ें इस वीडियो में कंफर्म मैं कर दूंगा। एंड आती भी है कि नहीं आती है, ये वहम है, ये भी एक मिट्टी घुसने जैसा, तो ये भी चीज़ मैं आप लोग को बताऊंगा। एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे रेड कलर का बटन है दबा दीजिए। अभी भी 11-12% पे ही अटका हुआ है परसेंटेज सब्सक्राइबर्स का, तो उसको और बढ़ाइए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि रैटलिंग नॉइज़ का मतलब मुझे भी नहीं समझ आया। लोगों ने रैटलिंग नॉइज़ जो है बहुत ज़्यादा बना दिया था इसमें, आपकी फ्री स्टाइल में। बट प्रॉब्लम ये है कि मुझे यही नहीं समझ में आया कि रैटलिंग नॉइज़ मतलब क्या। इंजन से आवाज़ आ रही है, बॉडी से आवाज़ आ रही है, किस बारे में लोग कह रहे हैं। तो मैं आप लोग को सबसे पहले बता दूं कि एक नॉइज़ जो आती है, मैंने रेक्टिफाई की है, मुझे भी देखने को मिलती है कभी कभी, वो ये है। वो यहाँ पे सीट बेल्ट जो है साइड में आप लोग देख सकते हैं। अगर ये सीट बेल्ट पे आप लोग को दिखे तो ये जो सीट बेल्ट है साइड में, ये कई बार ऐसे अटक जाते हैं। तो फिर ये ऐसे ऐसे टक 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 लगते हैं। बट अब ये प्रॉब्लम मेरी गाड़ी में फिक्स हो गई, क्योंकि मेरी गाड़ी में सीट कवर्स लग गए, तो साइड में जो है अब जगह नहीं बची है, तो ये लड़ते नहीं है। तो इनको आप लोग ऐसे सीधा कर दिया करिए, ये सीधे होते नहीं, एक छोटी सी प्रॉब्लम आ जाती। तो एक आती नॉइज़ यहाँ से। बाकी मैं बात करूँ दरवाज़ों से, तो आप लोग देख सकते हैं इस वक्त मेरी गाड़ी कितना चल चुकी है। 10,896 किलोमीटर्स चल चुकी है। तो इतने किलोमीटर्स में मुझे अभी तक कोई भी रैटलिंग नॉइज़ या ऐसा कोई नॉइज़ जो सब लोग कहते रहते हैं आती है, मुझे तो देखने को नहीं मिली है। जहाँ तक आप लोग को मैं बात करता हूँ इंजन नॉइज़ की, तो मैं आप लोग को वो भी सुना देता हूँ। और जैसे कि देख सकते हैं कार स्टार्ट है, एसी भी चालू है। मैं बोलना बंद कर देता हूँ, आप लोग खुद सुन लीजिए कितनी आवाज़ आती है। जैसे कि आप लोग देखा, मैं थोड़ा रैप भी कर देता हूँ इंजन को, आप लोग देख सकते हैं। तो देख सकते हैं आप लोग, कोई नॉइज़ नहीं है ऐसी खास जिससे लोगों को लगे कि नॉइज़ आती है कार में। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, आप लोग ने आवाज़ भी सुन ली होगी कि कोई भी रैटलिंग नॉइज़ टाइप की इश्यूज़ कार में नहीं है। चाहे मैं आप लोग को थोड़े से ख़राब रास्तों पे ड्राइव भी करके दिखा देता हूँ। तो गाड़ी से ड्राइव हो रही है, थोड़ा सा शेकी हो सकता है वीडियो हो जाए, क्योंकि फ़ोन मैंने हाथ में ही पकड़ा हुआ है। तो देखिए खड्डे हैं रोड पे, मैं थोड़ा थोड़ा दिखा दूँ, बीच बीच में खड्डे हैं रोड पे, कार ऊपर नीचे भी हो रही है। यहीं पर मैंने अपनी लाइट वाली वीडियो भी शूट की थी फोर्ड फ्रीस्टाइल की रात को। तो आप लोग देख सकते हैं मैं जानबूझ के उबड़ खाबड़ रास्तों पर लेके जा रहा हूँ। तो आप लोग को अंदाज़ा तो लग गया होगा कि गाड़ी में ऐसी कोई कड़कड़ कड़कड़ वाली आवाज़ है नहीं। और जितने ओनर्स हैं उनको भी पता है कि ज़्यादातर ओनर्स को ये प्रॉब्लम नहीं फील होती है। और ये प्रॉब्लम कहाँ से अराइज होती है, मैं एक चीज़ बताऊँ आप लोग। जैसे ये जो आपकी कार में जगह होती है, ये सब डो बिन्स होती हैं, एंड ये जो आपके यहाँ पे आपके एसी कंपार्टमेंट के हैं, जो जगह दी हुई है, यहाँ पे जगह दी हुई है, यहाँ पे जैसे सिक्के विक्के रखे रहते हैं, जैसे यहाँ सिक्का रखा है, यहाँ पे कोई सामान रखा होता है, ऐसा सामान, जैसे ये सब सामान तो बजेंगे नहीं, ये आवाज़ नहीं करेंगे। इसमें आपने मान लिया सिक्का, जैसे यहाँ पे रखे हुए सिक्के, तो ये सिक्के जो है जब गाड़ी होती है तो ऐसे उछलते हैं, तो ये थोड़ा थोड़ा कड़कड़ कड़कड़ आवाज़ करते हैं। जैसे ये डोर का है, इसमें भी कई लोग सामान रख देते हैं। तो आप लोग जैसे डोर्स में सामान रखेंगे तो थोड़ी आवाज़ वो सामान करते हैं, ये नहीं कि गाड़ी रैटलिंग नॉइज़ कर रही है, ये ऐसी कोई बात नहीं है इसमें।
तो ये चीज़ मैं आप लोग को समझाना चाह रहा था कि फोर्ड फ्रीस्टाइल में रैटलिंग नॉइज़ की कोई इशू नहीं है। कई लोग मुझे कमेंट में पूछते रहते हैं कि सर रैटलिंग नॉइज़ आती है, रैटलिंग नॉइज़ आती है। इसका जवाब है सीधा सा, बिल्कुल नहीं आती है। रैटलिंग नॉइज़ देखिए आपको गाड़ी में देखने को तभी मिलेगी जब आप बहुत ही गंदे रास्ते पे चलाते हैं और आप ठीक से गाड़ी नहीं चलते, ब्रेकर्स पे से कूदा देते हैं, या खूब बेस वेस आपने इंक्रीज़ करा रखा है कार का, तो उससे भी कई बार जो है कंपोनेंट जो होते हैं कार के वो ढीले हो जाते हैं। तो उसकी वजह से भी कई बार रैटलिंग नॉइज जो है दरवाजे बजने लगते हैं, प्रॉब्लम आती है। इसीलिए मैंने आपको गाने वाले वीडियो में बोला था म्यूजिक सिस्टम वाले में कि बेस को कम रखें, बहुत ज़्यादा रखेंगे तो आ सकती है फ्यूचर में आवाज़, लेकिन अभी कोई आवाज़ नहीं आती। फिलहाल डैशबोर्ड में से भी कहीं आवाज़ नहीं आती, ना डोर्स में से आती है, और आपको कैबिन का तो पता ही है काफ़ी साइलेंट है कार का, तो इतनी आवाज़ कहीं से नहीं आती। तो इस वीडियो में यही सब था। एंड ये वीडियो अगर आप लोग को इन्फॉर्मेटिव और अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। एंड एक शॉर्ट सिंपल वीडियो था, एक वीडियो उस पर भी मैं बनाने वाला हूँ कि लेफ्ट साइड कार भागती है, वो चीज़ सच है कि झूठ है, उसके पीछे का रीज़न क्या है, कई लोग ये भी पूछते हैं। तो ये उस टॉपिक पे मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ, नेक्स्ट या शायद 2-3 वीडियो के बाद वो टॉपिक मैं उठाऊँगा, क्योंकि उस पर थोड़ी रिसर्च भी करनी पड़ेगी मुझे। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए एंड सेफ चलिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, नीचे रेड कलर का बटन है। गुड बाय।